तो ये मुझसे गाइस, तो आज आ चुका तुम्हारा भाई फिर से एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज हमारी प्लेन करने वाला हम आज हमारी कार का स्टार्ट, क्योंकि हमने उसको बहुत सारे पैसे दिए हैं। देख सकते हो आप भाई। प्लेन जल्दी स्टार्ट कर यार, धक्का दे यार, ऐसे थोड़ी ना होगा यार, जल्दी कर यार। यार ऐसे नहीं उसका भाई, जल्दी से रनवे पर ला भाई, 100 की स्पीड में धक्का देना है। चल चल बड़ा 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 भाई। इसके अंदर मेरी कार बंद पड़ गई यार, स्टार्ट ही नहीं हो रही, भागी नहीं रही भाई। ये तो बहुत तेज धक्का दे रहा है भाई, बहुत तेज दे रहा है भाई, इसने तो बहुत तेज दे दिया भाई। मेरी तो कार ही नहीं घूम रही है, मेरे टायर घिस जाएंगे, मैं मर जाऊंगा भाई। बहुत तेज जोड़ा रहा है यार ये तो। अरे स्टार्ट भी हो जाता, देख सकते हो दोस्तों। कार कार का ये कितनी देर दौड़ रहा है पिछला टायर भाई। बस रुक भी जा, चलो भाई इसका स्टार्ट हो जाए इतने में। भाई रुक जा भाई, भाई मैं भगवान तेरा भला करेगा भाई। मम्मी रे मैं तो मर गया भाई आज। अरे स्टार्ट हो गई कार। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर नहीं मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर।